ବିଷୟରେ ଆଲୋଚନା କରିବା ବର୍ତ୍ତମାନ ରାମାୟଣ ବିଷୟରେ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା ତୁମେ ଦେଖୁଛ ରାମାୟଣମ ରାମାୟଣରେ ଦୁଇଟି ପଦ ଅଛି ଗୋଟେ ରାମ ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛି ଅୟନମ ଏଠି ନରଣ ହେଇଛି ତ ରାମସ୍ୟ ଅୟନମ ରାମାୟଣମ ରାମସ୍ୟ ଅୟନମ ୟସ୍ମିନ୍ ତତ୍ ରାମାୟଣ ପିଲେ ରାମସ୍ୟ ଅୟନମ ଅୟନ ଶବ୍ଦସ୍ୟ ଅର୍ଥ ମାର୍ଗ ତ ରାମଙ୍କର ସଦ୍ମାର୍ଗ ଯେଉଁ ଗ୍ରନ୍ଥରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି ତାହାକୁ ରାମାୟଣ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ବା ରାମସ୍ୟ ପ୍ରାପ୍ତି ପୂର୍ବକ ଅୟନମ ନାମ ମାର୍ଗ ୟସ୍ମିନ୍ ତତ୍ ରାମାୟଣ ଇତି ଉଚ୍ଚତେ ତ ରାମଙ୍କୁ ପ୍ରାପ୍ତି କରିବା ପାଇଁ ଯେଉଁ ମାର୍ଗ ବା ଯେଉଁ ଗ୍ରନ୍ଥ ରଚନା କରାଯାଇଛି ତାହାକୁ ରାମାୟଣ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ପିଲେ ଦେଖିବା ରାମାୟଣସ୍ୟ ବସ୍ତୁତଃ କର୍ତ୍ତା କହ ଅସ୍ତି ନା ମହର୍ଷି ବାଲ୍ମୀକି ହି ରାମାୟଣସ୍ୟ କର୍ତ୍ତା ଭବତି ରାମାୟଣ କହ ବିରଚିତବାନ ମହର୍ଷି ବାଲ୍ମୀକି ହି ରାମାୟଣ ରଚିତବାନ ତେଣୁ ପିଲେ ହେଲା କିଏ ରଚନା କରିଛନ୍ତି ବାଲ୍ମୀକି ପିଲେ ରାମାୟଣ ଟିକେ ଖାଲି ରହିବ ପିଲେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ପ୍ଲିଜ ପିଲେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରୁଛି ମଝିରେ ଡିଷ୍ଟର୍ବ କରନି ହଁ ତେବେ ରାମାୟଣର କର୍ତ୍ତା ହଉଛି କିଏ ପିଲେ ନା ରାମାୟଣର କର୍ତ୍ତା ହଉଛନ୍ତି ବାଲ୍ମୀକି ଏଣୁ ଯେହେତୁ ରାମାୟଣର କର୍ତ୍ତା ହଉଛନ୍ତି ବାଲ୍ମୀକି ବାଲ୍ମୀକି ହଉଛନ୍ତି ଜଣେ ଋଷି ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ ବାଲ୍ମୀକି ହଉଛନ୍ତି ଜଣେ ଋଷି ତେଣୁ ଯିଏ ପିଲେ ଋଷି ହୁଅନ୍ତି ହେଲା ତାଙ୍କ ଦ୍ଵାରା ଯୋଉ କାବ୍ୟ ରଚନା କରାଯାଇଥାଏ ତାକୁ ଆର୍ଷ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ଋଷିଣା କୃତହା ଇତି ଆର୍ଷହା ଋଷିଙ୍କ ଦ୍ଵାରା ଯୋଉଟା ରଚନା କରାଯାଇଥାଏ ତାକୁ କଣ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ଆର୍ଷ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ତେଣୁ ଆର୍ଷ ଭୂତମ ତତ୍ କାବ୍ୟ ଆର୍ଷ କାବ୍ୟ ତେଣୁ ରାମାୟଣକୁ ରାମାୟଣ ପିଲେ କୋଉ କାବ୍ୟ ନା ୟାକୁ ଆର୍ଷ କାବ୍ୟ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ନା କାହିଁକି ଆର୍ଷ କାବ୍ୟ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ନା ଯେହେତୁ ଋଷିଙ୍କ ଦ୍ଵାରା ରଚନା କରାଯାଇଛି କିନ୍ତୁ ଆମେ ଆଉ ଯେତେ ସବୁ କାବ୍ୟ ପଢୁଛନ୍ତି ଧର ନୈଷଧୀୟ ଚରିତ ବା ରଘୁବଂଶମ କୁମାର ସମ୍ଭବମ ଅଥବା ଶିଶୁପାଳ ବଧମ କିରାତ ଆର୍ଜୁନିୟମ ଏସବୁ କାବ୍ୟକୁ ଆର୍ଷ କାବ୍ୟ ବୋଲି କୁହାଯିବ ନାହିଁ କାହିଁକି ନା ଏସବୁ କାବ୍ୟର ଯୋଉମାନେ କର୍ତ୍ତା ସେମାନେ ଜଣେ ଜଣେ ମନୁପୁତ୍ର ମାନବୀ ଅଟନ୍ତି ସେମାନେ ଋଷି ନୁହନ୍ତି ତେଣୁ ଋଷିମାନଙ୍କ ଦ୍ଵାରା ଯୋଉ କାବ୍ୟ ରଚନା ହେଇଥାଏ ତାହାକୁ ଆର୍ଷ କାବ୍ୟ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ତ ରାମାୟଣର କର୍ତ୍ତା ବାଲ୍ମୀକି ବାଲ୍ମୀକି ହଉଛନ୍ତି ଜଣେ ଋଷି ଏଣୁ ରାମାୟଣକୁ ଆର୍ଷ କାବ୍ୟ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ଠିକ ସେଇଭଳି ପିଲେ ରାମାୟଣର ଅନ୍ୟ ନାମ ମଧ୍ୟ ୟାକୁ ଆଦି କାବ୍ୟ କୁହାଯାଏ ରାମାୟଣସ୍ୟ ଅପରମ ନାମ ଆଦି କାବ୍ୟମ ଇତି ନାମ୍ନା ସର୍ବତ୍ର ସୁପ୍ରଥିତମ ଅସ୍ତି ରାମାୟଣକୁ ଆଦି କାବ୍ୟମ ଇତି ନାମ୍ନା ବି ଉଚ୍ଚତେ ରାମାୟଣକୁ ଆଦି କାବ୍ୟ କୁହାଯାଏ ନା କାହିଁକି ନା ଯଦା ଲୌକିକ କାବ୍ୟାନାମ ସମୁଦ୍ଭବ ଆସିତ ତଦାନୀମ ଆଦୌ ରାମାୟଣସ୍ୟ ଏବ ସମୁତ୍ପତ୍ତି ଅଭୂତ ଯୋଉ ସମୟରେ ହେଲା ସମସ୍ତ କାବ୍ୟ ଗୁଡିକ ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଲା ସେଇ ସମୟରେ ପ୍ରଥମେ କୋଉ କାବ୍ୟ ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଇଥିଲା ରାମାୟଣ ହିଁ ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଇଥିଲା ତେଣୁ ରାମାୟଣକୁ ଆଦି କାବ୍ୟ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ପିଲେ ପୂର୍ବରୁ ବହୁତ ପ୍ରକାର ସବୁ କାବ୍ୟ ରହିଥିଲା କିନ୍ତୁ ରାମାୟଣ ହଉଛି ପ୍ରଥମ ହଉଛି ଆଦି କାବ୍ୟ ପ୍ରଥମେ କାବ୍ୟ ରୂପରେ ସୃଷ୍ଟି ହେଇଥିବାରୁ ଏହାକୁ ଆଦି କାବ୍ୟ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ଅସ୍ୟ କର୍ତ୍ତା ବାଲ୍ମୀକି ଭବତି ତସ୍ୟ ବାଲ୍ମୀକି ହେ ଅପରମ ନାମ ରତ୍ନାକର ହେଇତି ନାମ ନା ପ୍ରଥିତ ବର୍ତ୍ତତେ ତେଣୁ ତାଙ୍କର ନାଁ ହଉଛି ପିଲେ ରତ୍ନାକର ପରୀକ୍ଷାରେ ଆସିବ ରତ୍ନାକର କସ୍ୟ ଅପରମ ନାମ ଆସିତ ବାଲ୍ମୀକି ହେ ଅପରମ ନାମ ରତ୍ନାକର ଆସିତ ବାଲ୍ମୀକିଙ୍କର ଅନ୍ୟ ନାମ ହଉଛି ରତ୍ନାକର ସେଇଭଳି ପରୀକ୍ଷାରେ ଆସେ ଯେ ରାମାୟଣେ ପ୍ରଧାନମ ଛନ୍ଦ କିମ୍ ଅସ୍ତି ରାମାୟଣେ ପ୍ରଧାନମ ଛନ୍ଦ ଅନୁଷ୍ଠୁପ ଛନ୍ଦ ବର୍ତ୍ତତେ ତେବେ ରାମାୟଣର ପ୍ରଧାନ ଛନ୍ଦ କଣ ତା ଅନୁସାରେ ହେଇଯିବ ଅନୁଷ୍ଠୁପ ଛନ୍ଦ ରାମାୟଣସ୍ୟ ପ୍ରଧାନ ଛନ୍ଦ ଅସ୍ତି ସେଇଭଳି ରାମାୟଣେ ପ୍ରଧାନ ରସ କହ କରୁଣ ରସ ବୋଲେ ରାମାୟଣର ପ୍ରଧାନ ରସ କଣ ଆନ୍ସର ହେଇଯିବ କରୁଣ ରସ ରାମାୟଣର ପ୍ରଧାନ ରସ ହଉଛି କରୁଣ ରସ ସେଭଳି ରାମାୟଣସ୍ୟ ପ୍ରଧାନ ଗୁଣ କହ ଭବତି ମାଧୁର୍ଯ୍ୟ ଗୁଣ ତେଣୁ ରାମାୟଣର ପ୍ରଧାନ ଗୁଣ ହଉଛି ମାଧୁର୍ଯ୍ୟ ଗୁଣ ଏବଂ ରାମାୟଣସ୍ୟ ପ୍ରଧାନ ବୃତ୍ତି ହି ଭବତି ଭାରତୀ ବୃତ୍ତି ହି ଏବଂ ରାମାୟଣସ୍ୟ ପ୍ରଧାନ ତତ ପ୍ରଧାନ ରୀତି ହି ପାଞ୍ଚାଳୀ ରୀତି ହି ଅସ୍ତି ପିଲେ ତୁମେ ଯାହାର ଯାହା ଡାଉଟ ଅଛି ମତେ ପଚାରୁଥିବ ଯେଉଁଠି ବି ଯାହାର ପିଲେ ଡାଉଟ ରହୁଥିବ ସେଇଠି ମତେ ପଚାରିବ ତ ପରୀକ୍ଷାରେ ଆସିବ ରାମାୟଣସ୍ୟ ପ୍ରଧାନ ଛନ୍ଦ କିମ୍ ଅନୁଷ୍ଠୁପ ଛନ୍ଦ ଏବଂ ରାମାୟଣସ୍ୟ ପ୍ରଧାନ ରସ କହ
करुण रस युईटी हूँ सब इम्पोर्टाट आज सब माधुर्य गुण हूँ वृत्ति व रीति एगुड़े इम्पोर्टाट सब इम्पोर्टाट हूँ छंद पचार रामायण से प्रधान छंद कि अनुष्ट छंद रामायण से प्रधान रस करुण रस युईटी हूँ सब इम्पोर्टाट बिले रामायण को कौन कह जाए ना रामायण को चतुर्विंशति सहस्री बोली कह जाए से आगे आलोचना करवा रामायण से विभाजन के न भवती कांडे न भवती पहले रामायण रो विभाजन डिविजन चैप्टराइजेशन क्या माध्यम रही कांड माध्यम रही तो रामायणे कति कांडा सन्ती तो आंसर रामायणे सप्त कांडा सन्ती रामायण टोटाल बिले कांड केतोटी ना रामायणे सप्त कांडानी टोटाल सातोटी बिले कांड अच्छी कौन कौन देखा पे बाल कांड अयोध्या कांड अरण्य कांड किष्किंदा कांड सुंदर कांड युद्ध कांड एवं उत्तर कांड नाम धेयानी टोटाल हूँ सातटी कांड परीक्षा सब क्वेश्चन आसे रामायण से आदिम कांडम कि रामायण प्रथम कांड कौन तो पिला आंसर बाल कांड रामायण प्रथम कांड हूँ बाल कांड से रामायण से अंतिम कांड कि आंसर हम उत्तर कांड रामायण अंतिम कांड है उत्तर कांड पिले मन रख वर्तमान समय रे जो प्रेजेंट वर्तमान क्वेश्चन गुड़ी केमी आसुच पिले चार पांचटा कांड एपट सेपट कर से परीक्षा पचार आरोहणे क्रमे आरोहण क्रमेण सर्वेशा कांडानाम नामानी यथा संख्यम लिखत हेला जिते पिले कांड गुड़िक सब सीरीयल लेख बोली कह तेणु समस्ते तुम प्लीज पिले मन रख प्रथम कांड हूँ बाल कांड द्वितीय हला अयोध्या कांड तृतीय रे अरण्य कांड किष्किंदा कांड सुंदर कांड युद्ध कांड से उत्तर कांड टे ओवरलुक कर पिले एगुड़ी मोस्ट इम्पोर्टेंट पुआ मान किष्किंदा पर सुंदर कांड किष्किंदा पर सुंदर कांड पर युद्ध कांड आसला उत्तर कांड एवं सबुठारु मोस्ट इम्पोर्टेंट परीक्षा पचारे रामायण से सर्वबृहत्तम कांड कि रामायण सबुठारु पिले बिगेस्ट कांड कोटा तो आंसर है युद्ध कांड रामायण सबुठारु बृहत्तम कांड रामायण से सर्वबृहत्तम कांडम कि आंसर युद्ध कांड रामायण सबुठारु बड़ कांड है युद्ध कांड ना कहीं ना पे रामायण टोटाल जब आम देखा तेज से छह पैंचा सर्ग अच्छी रामायण टोटाल छह पैंचा सर्ग अच्छी आउ छह पैंचा सर्ग मध्य युद्ध कांड रे सब हाएस्ट शहे अठाईसा युद्ध कांड पे कतोटी अच्छी शहे अठाईसा पे खाली कौन अच्छे सर्ग अच्छी अध्याय अच्छी एणु रामायण से सर्वबृहत्तम कांड सर्वबृहत्तम कांडम युद्ध कांडम रामायण सब बड़ कांड हूँ युद्ध कांड जेहेतु युद्ध कांड रे सब अधिक सर्ग अच्छे रामायण से सर्वलघुत्तम कांडम कि रामायण सब छोट कांड पे कौटा आने सर्व किष्किंदा कांड रामायण से सर्वलघुत्तम कांडम कि आने सर्व किष्किंदा कांड ना किमर्थम ये तो ही किष्किंदा कांडे केवलम सप्त षष्ठी तत्र सर्गाः सन्ति किष्किंदा कांड रे केवल 67 पिले सर्ग अच्छी तेणु सब छोट कांड है किष्किंदा कांड रामायण सब बड़ कांड हूँ युद्ध कांड एटा पे मन रखी से रामायण प्रथम कांड थे क्वेश्चन गोटे पड़ता रामायण से बाल कांडे बाल कह परीक्षा क्वेश्चन आसाला रामायण से बाल कांडे बाल कह आंसर है श्री रामचंद्र पिले बाल कांड रे बाल कहाँ को कहाई श्री रामचंद्र को कहाई श्री रामचंद्र पिले जन्म कौ कांड रे कह आंसर हुए बाल कांड रे प्रथम रु दशरथंकर कौनसी पुत्र उत्पत्ति हेबनी जेते दशरथंकर कौनसी पुत्र संतान उत्पत्ति हेबो नाही दशरथ निजर कुलगुरु जे वशिष्ठ निजर कुलगुरु वशिष्ठ निकट कुलगुरु वशिष्ठ कहिबे तुम्हें वर्तमान पुत्रेष्टि जाग कर ना पुत्रेष्टि जाग कहीं कर ना पुत्रेष्टि जाग कले तुम पुत्रोत्पत्ति हे ते पुत्रेष्टि जाग किए कर ना जी ब्रह्मचारी सुदक्ष जे यजमान
सीए किए ना सीए हला ऋष्यशृंग एवं ऋष्यशृंग होचंदि कहार पुत्र विभाण्डक मुनि नामक जण अछंदि से विभाण्डक मुनिंकर पुत्र होचंदि ऋष्यशृंग एवं तांको निकट जदि जीव सीए जदि तुमर पुत्रष्टि जाग करिवे तबे निहाति भाबरे तुमर पुत्र संतान हबो तापरे सेही अनुसारे दशरथ पुत्रष्टि यज्ञ करिवे एवं पुत्रष्टि जाग करि साला परे एला सेठी किंतु गोटे ऋष्यशृंग गोटे कंडीशन करिवे कोन कंडीशन करिवे ऋष्यशृंग कहिबे मु विवाह करि एला मु तुमर पुत्रष्टि यज्ञ करिवे सत तुम्हारे जो कन्या अच्छी शांता तुम्हारे कन्या जो शांता से शांता शांता सहित जदि मोर विवाह हब शांता सहित जदि मोर विवाह हब तेबे जाई मु पुत्रष्टि यज्ञ करिवि ता परवर्ती अवस्था रे सतरे दशरथंकर सबुठर अग्रज कन्या दशरथंकर अग्रज कन्या होचंती शांता से शांता सहित प्रथम विवाह हब ऋष्यशृंगंकर तापरे पुत्रष्टि यज्ञ हब पुत्रष्टि यज्ञ परे कौशल्यांकर गर्भरु प्रभु श्री रामचंद्र जन्म हबे सुमित्रांकर गर्भरु लक्ष्मण शत्रुघ्न दुई जना पुत्र जन्म हबे एवं कैकेयीक गर्भरु भरत जन्म हब तेणु ए कांड हूँ बोले बाल कांड एवं ए बाल कांड रे रामचंद्र बाल होइथिले मध्य संपूर्ण पंचवटी रे थिबा जेते प्रकार असुर माने समस्ते ऋषि मुनि मानंकर तपस्या को विघ्न करूथिले समस्त तपस्या को विघ्न करूथबा राक्षस मानंकु मारीथिले किए रामचंद्र काहे कि ना विश्वनाथ आसीकि याचना करीथिले दशरथंक निकट रे जे आपणकर पुत्र होउजे रामचंद्र आपणको पुत्रक मते दियंतु राम आ लक्ष्मणको मु नेइकि जिबे अरण्यको ना अरण्य रे समस्त प्रकार ऋषि संप्रदाय जते अछन्ति तांकु विघ्न करूछन्ति राक्षस माने तो राक्षस मानंकु मारी पारि पारे केवल योग्यता आपणकर पुत्र राम लक्ष्मणक ठारे अछि राम लक्ष्मण जाइकि संपूर्ण जते सब राक्षस से राक्षस मानंकु मारिबे एवं से सुबाह को मारिबे ताड़ को मारिबे ये सब गुड़िक बाळकांड रे वर्णना कराइछि पिले परीक्षा रे बहुत थर क्वेश्चन आसे सुबाहु बधः कस्मिन कांडे वर्तते बा ताड़का बधः कस्मिन कांडे वर्तते आंसर हुए बाळकांडे बाळकाकांड रे ताड़का बध बा सुबाहु बध आइछि सही बड़ी पिले अयोध्या कांड तुम्हें जानी द्वितीय कांड जोटा से कांड को अयोध्या कांड कहगला कहेंगे ना अयोध्या कांड प्रथम अयोध्या सब सर्वत्र सब आड़े अत्यंत आनंद विषय हब जे आसंता काली प्रभु श्री रामचंद्र हाँ जी किसी पचारणी किसी पचार कहीं सिलारानी काई के ओडियन करछ ज तुमे जतलो कथा हबो तुमे सेडे कथा हबो ऑडियो डाउन करछ ज विघ्न आसे ना नहीं सॉरी सर सर ताडका बध कस्मिन कांडे भवते हां को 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 कोन कहला ताडका बध कस्मिन कांडे भवते बाळ कांडे थैंक यू सौम्या एला आंसर हबो बाळ कांडे हला आज्ञा तापरे नेक्स्ट पिले आमे देखिबा कौन ना अयोध्या कांड रे जेते बेले संपूर्ण अयोध्या अलंकार रे अलंकृत हो जाई जे आसंता काली अयोध्या रे राजसिंहासन रे प्रभु श्री रामचंद्र बसिबे दुर्भाग्य रे विषय एला अयोध्या पाई कई कई दुईटी बर मागी देथिले दशरथंकु प्रथम बर हला आपणंकर पुत्र ज्येष्ठ पुत्र रामचंद्र 14 वर्ष पर्यंत वनवास जिबे आउ आपणंकर तृतीय पुत्र भरत द्वितीय पुत्र भरत राजसिंहासन अधिष्ठान करिवे तेणु सेथिपाई प्रभु श्री रामचंद्र पुणि अरण्य को चली जाइथिले एवं अरण्य रे प्रथमे निषद राज्य को जाइथिले पुणि निषद राज्य परे पुणि सेठी भरद्वाज को दर्शन करिथिले भरद्वाज को दर्शन करिया परे से पुणि पंचवटी को जाइथिले दंडकारण्य को जाइथिले एवं सेठी खरदूषण को दर्शन होइथिला कोठी पंचवटी रे एवं सेठी सुर्पणखा खरदूषण को मारिथिले तापरे सुर्पणखाक सहित तांकर दर्शन होइथिला एवं सुर्पणखाक नासिका छेदन करिथिले लक्ष्मण तो छाड़ पिले ये विषय हूँ अयोध्या कांड अयोध्या कांड पर पुणे अरण्य कांड रे समस्त अरण्य गुड़ी को पिले बुली प्रभु श्री रामचंद्र प्रथम अरण्य कांड रे अत्रि मुनि निकट को जाते अत्रि मुनि निकट को जाते अत्रि मुनि पत्नी सी थी अनसुया अत्रि मुनि पत्नी अनसुया अनसुया समस्त प्रकार पतिव्रत धर्म विषय निजर पत्नी अनसुया सीता देवी को पति व्रत धर्म विषय रे से अध्यापन करैथिले त से सब विषय थिला पिले हमर अरण्य रे अरण्य कांड रे एवं से किष्किंधा ना पुणी अरण्य कांड रे कण हला मा सीतांकु पिले चोरी करि नेगला के रावण ओ कांड रे अरण्य कांड रे
अरण्य कांड रे जेतेबेले निजे मृगय मरीच मरीच नामक जो राक्षस थिला से मरीच को सुनार मृग सजाई देला एवं सुनार मृग को देखली मां सीता आसक्त हो गले प्रभु श्री रामचंद्र सुना मृग रे पथे दौड़िले एपटे मां सीता को रावण निजे ब्राह्मण वेश धारण करके नहीं गला एवं से अरण्य कांड रे जेतेबेले नौची नेला बेले हठात जटायु नेला निजर पुत्र वधु रूप रे मां सीता को रक्षा करबा को चेष्टा कला किंतु रक्षा करि परिला नाही जटायु रो प्राण चली गला जेतेले जटायु प्राण चली जाइछि प्रभु श्री रामचंद्र आसंती मां सीता को पाई नहंती खोजी खोजी अरण्य देखिले गोटे जटायु पक्षी बर्तन पड़ी भूमिस्थ हो जाइछि एवं जटायु को जेतेले पचारिले जटायु कहला एही मार्ग रे बर्तन जाइछि से दुष्ट रावण जो मार्गदर्शन करैला सेही मार्ग रे गले सेही मार्ग रे गला परे सेठी गोटे हठात देखाला सबरी एवं जो सबरी प्रभु श्री रामचंद्र को एते भक्ति करूतला एवं से सबरी रो हस्तरु से निजे भक्षण करितले कोन फलपुष्प भक्षण करितले प्रभु श्री रामचंद्र तनु ये सब अरण्य कांड रे वर्णन है जे जड़े सबरी वृतांत बोली कह जाय एवं ता परवर्ती अवस्था रे किष्किंधा कांड किले किष्किंधा कांड तुम्हें जानिथिबो ना जेतेले मां सबरी कहिले जे एई पटे आपण जिबे एवं सेठी गला परे हला काई जने सुग्रीव नामक जार अग्रज बाळी ताकु त्याग करि देथिबो एवं से ऋष्य मुख नामक पर्वत रे वास करूथिबे ओ पर्वत रे ऋष्य मुख नामक पर्वत रे वास करूथिबे एवं से पर्वत को जीव सेठी की अछि सुग्रीव अछि एवं सुग्रीव क सहित तुमे हला कोन जुक्ति साक्षर करिबो तेणु से अनुसार प्रभु पलैले ऋष्यमुख पर्वत को अन्वेषण करा जोटा कि पे किष्किंधार निकट ऋष्यमुख पर्वत जो लुचिक रही थे सुग्रीव तापर प्रभु श्री रामचंद्र सुग्रीव सहित बंधुत्व स्थापन कले हनुमान सहित भक्ति भाव स्थापन है बाली को मारिदेले तापर पुणी किष्किंधार राजा क्या करदे सुग्रीव को करदे बाई रत्नी जी थी रोमा बा लोमा ता सहित बहुत कले सुग्रीव को सुग्रीव द्वितीय पत्नी थी तारा ताकु रक्षा कले तापरे पुणी पिले प्रभु हला हनुमान चाहिचंदि वर्तमान जिबे कोचुकोटी कि पंच हमर लंका तनु जिबा पई सेठी पिले सुंदर कांड आरंभ होय जाय एवं सेठी तांको संपत्ति अटकै छि संपत्ति अटकैले मध्य जते बेले संपत्ति जानि छि जे तांकर भाई होउछि जटायु जटायु को दुष्ट रावण मारि दै छि तापरे संपत्ति मार्ग देखै छि काको ना पिले हनुमान को एही मार्ग रे गले स्वर्ण लंका आसी से मार्ग शुणी प्रभु किए हनुमान चली जाइंट सुंदर कांड रे सुंदर कांड पहुंच जाइंट कौटी ना लंकापुरी लंकापुरी दुष्ट इंद्रजित मेघनाथ हनुमान पुच्छरे अग्नि संजोग कर हनुमान संपूर्ण लंका को दग्ध कर दुष्ट अक्षय कुमार जे कि बेले दुष्ट अक्षय कुमार रावण तृतीय पुत्र अक्षय कुमार से आसिक युद्ध कर हनुमान सहित हनुमान अक्षय कुमार को मारी दे तो ये सब बिले सुंदरा कांड रे वर्णित होइछि एवं अंतिम रे मां सीतांक निकट रु सीए चूड़ामणि नहीं कि आसछन्दि प्रभु हला कि हनुमान रामचंद्र निकट रे सुंदरा कांड रे वर्णना होइछि तापरे सुंदरा कांड रो अंतिम रे जेतेले पुनि फेरि आसछन्दि सुंदरा कांड रे ता प्रभु श्री रामचंद्र देखिछन्दि चूड़ामणि अत्यंत प्रसन्न होइछन्दि तापरे समुद्र को जाय प्रार्थना करछन्दि हे समुद्र देव मते आपण मार्ग दियंतु सेही मार्ग रे मु लंकापुरी को गमन करी किंतु समुद्र प्रभु श्री रामचंद्र को रास्ता देवेनि मार्ग देवेनि जहाँ रागी जी प्रभु श्री रामचंद्र बर्तमान प्रतिज्ञा करेंगे संपूर्ण समुद्र को जल विहीन करने समुद्र श्री रामचंद्र भय अभयता को देखिकी भय कर मार्ग देसी मार्ग में बर्तमान प्रथम कौन करेंगे नल नामक जन बानर जे कि पिले सेनापति रूप रे थिला कार हमर सुग्रीवंकर से नळ आउ नील ए दुई जण मिसिकी सेतुबंध निर्माण कले ना केते दिन रे पांच दिन रे संपूर्ण सेतुबंध निर्माण हे गला केते किलोमीटर ना एक शत योजनात्मक पिले सौ किलोमीटर योजनात्मक जो थिला पिले कौन आमर सेतुबंध से सेतुबंध को पांच दिन रे निर्माण करदेले किए आमर नळ आउ नील तो ये सब तापरे सेठी पिले जाई कि पुणी युद्ध कांड हेछि ए युद्ध रे पिले राम मारि दैछन्दि रावण को एवं सेहि बेले लक्ष्मण मारि छन्दि हला काकु ना हमर मेघनाद को मेघनाद इंद्रजित को मारि छन्दि हला एवं सेहि बेले मही रावण को रावण मध्य मारि छन्दि तो ये सब पिले हेछि एवं समस्तक प्राण चली जाइछि तापरे पुणी उत्तर कांड जोडा कि पिले अंतिम कांड सेटा ता अन्य नाम उत्तर कांड पुणी फेरि आइछन्दि अयोध्या को मां सीतांक सहित एवं लक्ष्मण को सहित एवं पुणी तांकर सेठी कोन हेछि ना तांकर पुनर्पार तांकर राज्याभिषेक हेछि तो ये हला पिले उत्तर कांड।
तेबे रामायण प्रथम कांड हूँ बाळकांड एवं अंतिम कांड हूँ उत्तराकांड एवं रामायण सर्वबृहत कांड युद्ध कांड रामायण सब लघु कांड हूँ किष्किंधा कांड एवं रामायण बिले केते श्लोक अछि 24,000 श्लोक अछि रामायण रे जेतु 24,000 श्लोक अछि एणु याकु पिले कह जे चतुर विंशति सहस्री रामायण को कोन बिले कह जाय चतुर विंशति सहस्री बिले कह जे जेतु 24,000 श्लोक अछि रामायण रे एणु याकु चतुर विंशति सहस्री बिले कह जे परीक्षा रे जदि पढियो बिले चतुर विंशति सहस्री कस्य अपरम नाम तुमे तुमे मार्क क्लिक करियो पिले रामायणस्य अपरम नाम चतुर विंशति सहस्री वेरी वेरी इंपोर्टेंट तापर हम देखबा सर सर युद्ध कांड रो अन्य नाम लंका कांड हां युद्ध कांड रो ही अन्य नाम होची लंका कांड कोठी कहा छ लंका कांड बोले युद्ध कांड से अपरम नाम लंका कांड इति कुत्र निगदित मस्ति कोठी कहा जाय छ आंसर अब रामचरितमानस रामचरितमानस रे युद्ध कांड नाय से लंका कांड बोले युद्ध कांड रो अन्य नाम नामकरण कराय छ हला तबे ठीक अछि तबे पिले चतुर्विंशति सहस्री होची रामायण एटा वेरी वेरी इंपोर्टेंट एवं रामायण रो प्रथम श्लोक जहाँ को पचरे प्राय समस्त पिले कहिथांती मा निषाद प्रतिष्ठा तोम गमः शाश्वती समाह सेटा पिले प्रथम बाळकांड रो मझिरे जाकि से अछि पिले जोठि के वाल्मीकि शोकाग्रस्त होइ जाइथिले किंतु प्रथम मंगल श्लोक होची प्रथम श्लोक तपस्वाध्याय निरतम श्री वाक्पिदाम नारदम परिपप्रच्छ वाल्मीकि मुनि पुंगवम ये होची प्रथम श्लोक एवं सही भली पिले रामायण रे मध्य सब बेले पिले क्वेश्चन आसे सर ओ क्वेश्चन जे सर सनत पूछे सर जो मान स्थान प्रतिष्ठा तम गम सर सेटा होचे प्रथम न है नाही बा सेटा समस्त है तुम कहि देले सेटा समस्त कर शास्त्र शास्त्र भाष्ट रे पढतुल सर सेटा का सर कहितले कि सेटा से तुम्हें कोन समस्त पढचंदी समस्त जाकू पचन सार मानक भी पचारू जे भी प्राय समस्त समस्त कहबे नी प्राय सार मान कहे सब मान निषाद प्रतिष्ठा तुम गम शाश्वती समय किंतु सेडा नो प्रथम होची तपस्वाध्याय ने तुम देखि दो मध्य वाल्मीकि रामायण रो प्रथम श्लोक जति का पाखरे थियो वाल्मीकि रामायण सेते प्रथम श्लोक होची तपस्वाध्याय ने रतम तपस्वी वाक् मिदांबरम नारदम परिपप्रच्छ वाल्मीकि मुनि पुंगवम ये जो प्रथम श्लोक या को आदिम श्लोक बोलि कहाउची ठीक अछि तबे वर्तमान सही भली देखिबा पिले रामायण रो सबले प्रसिद्ध टीका गोटा बिली पचाए रामायण रो प्रसिद्ध टीका पिले तिलक टीका रामायण रो प्रसिद्ध टीका हौची मनकेव तिलक टीका जहार करता हौचंदी राजा राम वर्मा पिले राजा राम वर्मा बा नागेश भट्ट राजा राम वर्मा एवं नागेश भट्ट ये हूँ तिलक टीका रामायण प्रसिद्ध टीका हूँ तिलक टीका जोटा कि राजा राम वर्मा ये हूँ कौन नागेश भट्ट सब रामायण प्राचीन टीका रामायण प्राचीन टीका रचना करिये रामानुजीय टीका रामायण सबुठारु प्राचीन टीका हूँ रामानुजीय टीका जहार कर्ता हूँ रामानुज रामानुज सबुठारु रामायण प्राचीन टीका हूँ रामानुजीय टीका जहार कर्ता रामानुज रामानुज द्वारा रचना कराई रामानुजीय टीका एई भली भाबरे आमे वर्तमान पिले किछि क्वेश्चन वर्तमान देख आमे सब देखिले पिले रामायण को नै कि वर्तमान से रामायण को नै कि वर्तमान आमे क्वेश्चन वर्तमान आलोचना करिबा रामायण नै कि सर मो को जे बाको आउतरे को जे दिके सुबिला नै कौशल्या थैंक यू तुम भल क्वेश्चन गुट पचारल जने तो पिता तीन जन स्त्री तबे किए ना कौशल्या रामचंद्र भौणी हला सर सर जो कहले राजा राम वर्मा तब ना नागेश भट्ट राजा राम वर्मा सर तब आ गुट ना कोन कहले राजा राम वर्मा नागेश भट्ट को नागेश भट्ट हो तबे वर्तमान सर कोन जे कहला नाम कोन
ପତିବ୍ରତ ଧର୍ମ ବିଷୟରେ ପଢେଇଥିଲେ କହିଥିଲେ। ପିଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆସିଲା ରାମାୟଣ ସେ ରଚୟିତା ଭବତି ବ୍ୟାସ ଦେଇଛି ବାଲ୍ମୀକି ହରି ଆଉ ବିଷ୍ଣୁ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ ଏଇଟା ବାଲ୍ମୀକି ଯେହେତୁ ରାମାୟଣ ରଚୟିତା ବାଲ୍ମୀକି ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ ଚତୁର୍ବିଂଶତି ସହସ୍ରୀତି କଶ୍ୟ ରାମ ଶ୍ରୀ ରାମାୟଣ ଏଇଭଳି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ପିଲେ ରାମାୟଣେ କତି କାଣ୍ଡାନି ସନ୍ତି ବେଙ୍କଟେଶ ନାମକ ଜଣେ ପିଲେ ଅଛନ୍ତି ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଯେ ସାଉଥର ସେ ପିଲେ ରଚନା କରିଛନ୍ତି ସର୍ବାର୍ଥ ସାର ଟିକା ରାମାୟଣର ପ୍ରଧାନ ବୃତ୍ତି କଣ ପ୍ରଧାନର ପ୍ରଥମ ପ୍ରଧାନ ପାଞ୍ଚାଳୀ ରୀତି ପ୍ରଧାନ ରୀତି ପାଞ୍ଚାଳୀ ବୁଝିପାରିଲନି ଟୋଟାଲ ରାମାୟଣ ଯିଏ ପଚାରୁଛ ଟୋଟାଲ ରାମାୟଣରେ 645 ଟୋଟାଲ ରାମାୟଣରେ 645 ସର୍ଗ ଏବଂ ସେଇ 645 ମଧ୍ୟରୁ ଯୁଦ୍ଧ କାଣ୍ଡରେ ହେଉଛି 128 ସର୍ଗ ଯେ ପଚାରୁଛ ମେସେଜ କରୁଛ ହେଲା ଯୁଦ୍ଧ କାଣ୍ଡରେ 128 ସର୍ଗ ଟୋଟାଲ ରାମାୟଣରେ 645 ସର୍ଗ ବୁଝିପାରିଲ ତାପରେ ଦେଖ କୁହ ଝିଅ ଗଣେଶ ନାଁରେ କିଏ ପଚାରୁଛ ରାମାୟଣ ସିଏ ପିଲେ ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଟିକା କତି ଭବତି ପଞ୍ଚଦଶ ଯୋଡ଼ାଇ ପୂର୍ବରୁ କୁହାଯାଇଛି ସେ ଆବଶ୍ୟକ ନାହିଁ ପିଲେ ଯୋଗ ବାସିଷ୍ଠ କମ ଆଧାରୀକୃତ୍ୟ ଭବତି ପିଲେ ଯୋଗ ବାସିଷ୍ଠ ସାଧାରଣ ଦେଖୁଛ ତ ପିଲାମାନଙ୍କର ଜ୍ଞାନ କୋଭଳି ମାନେ ଚିନ୍ତା କରିବା ଦରକାର ଗୋଟେ କ୍ଲାସ ଚାଲିଛି ଏତିକି ବି ନଲେଜ ଯଦି ରହିବନି ଆଉ କଣ କରିବୁ ସେଇଥିପାଇଁ ତମକୁ ବିରକ୍ତ ଲାଗୁଛି କେତେ ପିଲା ଏଇଭଳିଆ ଅଛନ୍ତି ହେଲା ଛାଡ ତେବେ ଯୋଗ ବାସିଷ୍ଠ ପିଲେ ଯୋଉଟା ସେଟା ରାମାୟଣ ଚର୍ଚ୍ଚା ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କରିକି ରଚନା କରାଯାଇଛି ଗୋଟେ ଗ୍ରନ୍ଥ ଆର୍ଷ ରାମାୟଣ ପିଲେ କି ଦୃଶ୍ୟ ହଁ ଝିଅ କଣ କରିବା ଏଇ ବେଳେ ବା ଅସୁବିଧା ହେବ ଏଇଟା ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ତ ଡେମୋ କ୍ଲାସେସ ପିଲା ଜାଣିନାହାନ୍ତି ଏଇଭଳି ପିଲାଙ୍କର ଟିକେ ଟିକେ ଅସୁବିଧା କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯିବ ପେଡ୍ ସେ ସମୟରେ ପିଲା ସବୁ ରେଡି ହେଇଯିବ ଗୋଟିଏ ଗାଳି ଶୁଣିବେ ଆଉ କେହି ଅନ୍ କରିବେନି ହେଲା ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ କଣ ହଉଛି ଏପଟ ସେପଟ ଧ୍ୟାନ ଦଉନାହାନ୍ତି ହେଲା ସେଇଥିପାଇଁ ସବୁ ଧ୍ୟାନ ଦେବେ ସମୟ ଆସିବ ହେଲା ଦେଖିବା ଆଉ 2-4 ଦିନ ପରେ ଯେତେବେଳେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯିବ ସବୁ ରେଡି ହେଇଯିବ ହଉ ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା ପିଲେ ରାମାୟଣ ସିଏ ରାମାୟଣ ସେ ପ୍ରଧାନ ରସ କହ ରାମାୟଣ ସାତ ନମ୍ବରଟା ଝିଅ ଆର୍ଷ ରାମାୟଣ କିମ୍ଭବତି ଆର୍ଷ ରାମାୟଣ ହଉଛି ଯୋଗ ବାସିଷ୍ଠ ଯୋଗ ବାସିଷ୍ଠ ହଉଛି ଆର୍ଷ ରାମାୟଣ ପିଲେ ଆଠ ନମ୍ବର ରାମାୟଣ ଦୀପିକା ଇତି ବିରଚିତା ରାମାୟଣ ଦୀପିକା ଇତି କେନ ବିରଚିତା ରାମାୟଣ ଦୀପିକା ବୈଦ୍ୟନାଥେନ ବିରଚିତା ବୈଦ୍ୟନାଥ ନାମକ ଜଣେ ବିଦ୍ୱାନ ଯିଏକି ରାମାୟଣ ଦୀପିକା ରଚନା କରିଥିଲେ ରାମାୟଣ ସିଏ ପ୍ରଧାନ ରସ କରୁଣ ଭବତି ଇତି ସର୍ବେ ଏହି ପ୍ରୋକ୍ତ ବାଲ୍ମୀକେ ହେ ଅପରମ ନାମ କିମ୍ ଅସ୍ତି ବାଲ୍ମୀକିଙ୍କର କୁହାଯାଏ ଭୃଗୁପୁତ୍ର ବୋଲି ମଧ୍ୟ ତାକୁ କୁହାଯାଏ ଦସୁ ରତ୍ନାକର ଯଦି ନଥିବ ଅପସନ୍ ତେବେ ଭାର୍ଗବ ଆନ୍ସର
ସେଇଭଳି ଆସିଲା ପ୍ରାଚେତସା ଇତି କଶ୍ୟ ନାମ ଅସ୍ତି ବୋଲେ ପ୍ରାଚେତସା କାହାକୁ କୁହାଯାଏ ନା ବାଲ୍ମୀକି ବାଲ୍ମୀକିଙ୍କୁ ପ୍ରାଚେତସ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ବାଲ୍ମୀକି ହେ ଅପରମ ନାମ ହେଲା ପିଲେ ଭବତି ପ୍ରାଚେତସ ବାଲ୍ମୀକି ହେ ପୂର୍ବ ନାମ କି ମା ଆସ୍ତି ସମସ୍ତେ ତୁମେ କହିଦେବ ସତ୍ୟମ ଯୋଉଟା ମୁଁ ପୂର୍ବରୁ ତୁମକୁ ଦେଖେଇ ସାରିଛି ହେଲା ସେଇ ଅନୁସାରେ ସବୁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଗୁଡିକ ଆସିବ ତ ସେଇଭଳି କୋଶ୍ଚିନ୍ ଏବେ ଖାଲି ତୁମମାନଙ୍କର ଜଷ୍ଟ ଓଭରଲୁକ୍ ପାଇଁ ନଲେଜ ପାଇଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମମାନଙ୍କୁ ଏଇଭଳି କୋଶ୍ଚିନ୍ ଗୁଡିକ ସବୁ ଦେଖଉଛି ପରେ ପୁଣି ଆମେ ଚର୍ଚ୍ଚା କରିବା ଆଜି ପିଲେ ଏତିକି ଥାଉ ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସରେ ପୁଣି ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା ପିଲେ